तो देखो यार, आपको तो पता ही होगा कि कावासाकी निंजा H2R का एग्जॉस्ट कितना ज्यादा पावरफुल है, लेकिन आपको ये बात बिल्कुल भी नहीं पता होगा अगर हम H2R और ZX-10R के बीच एग्जॉस्ट का पावर चेक करें तो इन दोनों में से कौन जीतेगा। तो चलो आज देख ही लेते हैं कि ZX-10R और H2R में से किसका एग्जॉस्ट है ज्यादा पावरफुल। लेकिन आप मुझसे प्रॉमिस करो जैसे ही आपका फेवरेट बाइक जीतेगा आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं ZX-10R की एग्जॉस्ट की पावर। भाई ZX-10R तो ग्लास के साथ कुछ भी नहीं कर पाया। अब देखते हैं H2R की एग्जॉस्ट की पावर। भाई आपके हिसाब से कौन जीता कमेंट करके जरूर बताना।